ہم پانچ خواتین تھیں انڈکٹ ہوئی ایز اے جج فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری. لوگوں کو مجھ پر ٹرسٹ تھا. جب میں انڈیا میں گئی تو پہلا کوسچن مجھ سے یہی پٹ کیا گیا, وائی ور یو ناٹ میڈ چیف جسٹس, جبکہ آپ میرٹس پر آ رہی تھیں. جو مجھ سے بے انصافی ہوئی, آج اس بے انصافی کا نتیجہ ہے کہ ایک خاتون ماشاء اللہ وہ بلوچستان ہائی کورٹ کی پہلی چیف جسٹس. A very warm welcome to yet another episode of Your Lordship. I'm your host Iram Irshad. Guys, ہم سب کامیاب بننا چاہتے ہیں, اور جانتے ہوئے یا نہ جانتے ہوئے ہمیں کامیابی بہت اٹریکٹ کرتی ہے. ہر وہ طریقہ ہم جاننا چاہتے ہیں جسے ہم کامیاب زندگی گزار سکیں. آئیے مل کر کامیابی کے کانسیپٹ کو ریکنسٹرکٹ کرتے ہیں. کیا یہ مٹیریل پوزیشنز ہیں, پروفیشنل گروتھ ہے, پرسنل ڈیولپمنٹ ہے, کامیابی ایکچولی ہے کیا؟ اس پروگرام کے میڈیم سے آپ جان سکتے ہیں موسٹ اکمپلشڈ لوگوں کی لائف انسائٹس. انہوں نے اپنی زندگی کے لیسنز, اپنی ریفلیکشنز, انہوں نے کیا سیکھا, کن چیزوں میں انہیں سب سے زیادہ خوشی ملی اور کن چیزوں کا سب سے زیادہ انہیں سامنا کرنا جو ہے وہ مشکل تھا. آج میرے ساتھ تشریف رکھتی ہیں جسٹس ریٹائرڈ فخرالنساء کھوکھر صاحبہ. تھینک یو ویری مچ میڈم فار بینگ آن دا شو. آپ سے سب سے پہلے سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کو پوزیشن کا سب سے بڑا چیلنج کیا ہے جب آپ سروس میں گئے اور آپ اوبویسلی اس عہدے پر فائز ہوئے, تو آپ اب جب واپس اس پہ ریفلیکٹ کرتی ہیں تو آپ کو سب سے بڑا چیلنج کیا نظر آتا ہے پاور اپنے ساتھ لے کر آتا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ سب سے بڑا چیلنج تو میری لائف میں تب تھا جب میں لائر تھی. رائٹ. اور فسٹ لائر تھی میں ملتان کی. ونڈرفل. ملتان کو میں نے اس لیے سلیکٹ کیا تھا کہ وہاں میری ضرورت تھی. یہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی تھی, وہاں لارڈس تھے, لینڈ لارڈس تھے. رائٹ. جو بہنوں کا حصہ بھی وراثت کا نہیں ختم کر دیتے ہیں اور ان کو نہیں دیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. تو میرے لیے سب سے بڑا امپیڈیمنٹ میری لائف میں تب تھا جب میں ایک پہلی خاتون لائر بن کر ملتان میں گئی تھی, اور یہ کنسیپٹ ان کے لیے اتنا نیا تھا, اور لوگ مجھے جوک در جوک اس لیے نہیں دیکھنے آتے تھے کہ یہ خاتون لائر ہے, ایک عورت ہے جس نے ایک اتنا بولڈ سٹیپ لیا ہے کہ میل پروفیشن میں وہ انٹر ہوئی ہے. بہت سارے وشز اینڈ ارادے اور ڈٹرمنیشن لے کر وہ اس لیے مجھے دیکھنے آتے تھے کہ ایک عجوبہ ہے, جیسے چڑیا گھر میں ایک نیا جانور انڈکٹ ہو گیا ہے اور لوگ اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں. میں نے زندگی میری وہ سمجھے کہ سب سے زیادہ جو چیلنجز آتے ہیں آپ کی لائف میں جب آپ نوجوان ہوتے ہیں, اس وقت میری زندگی کا سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ میں نے اپنے راستے میں وہ رکاوٹیں اور وہ مشکلات کو ہٹانا ہے اور ثابت کرنا ہے لوگوں پر کہ عورت بھی اتنی کمپیٹنٹ ہے, اتنی ایبل ہے, اور وہ ڈیمونسٹریٹ کر سکتی ہے سکسیسفلی ہر وہ بات جو مرد کرتا ہے. ویری نائس. سو آپ کا کیا کوپنگ میکانزم تھا جب آپ نے ان سٹیریو ٹپیکل؟ تو اس میرا میکانزم تو کچھ بھی نہیں تھا, میرا تو یہ تھا کہ ہارڈ ورک ماشاء اللہ اور قانون کو گراسپ کرنا. جس فیلڈ میں میں آئی تھی اس فیلڈ میں میری ایفرٹ تھی کہ میں لیٹسٹ قانون جو ہے وہ میرے مٹھی میں ہو اور میرا ہر لفظ جو عدالت میں ہو وہ قانون ہو اور قانون کے سوا کچھ بھی نہ ہو. تو یہ سبق سارے میں نے, ایک خوش قسمتی تھی میری کہ اس وقت میں جب کہ خواتین بہت کم تھیں اس پروفیشن میں, مجھے بڑے شفیق لوگ ملے, انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا, اور جب مجھے کوئی مشکل پیش آئی انہوں نے میری مدد کی. سو مینٹورز نے آپ کی زندگی میں بہت بڑا رول, مینٹورز ایک طرح کے وہ میرے مینٹورز تھے. رائٹ. لیکن جب میں نے یہ ساری مشکلات پر میں قابو پا گئی اور میں ایمرج کیا, میں نے ایک سکسیسفل وومن لائر, وومن لائر, میں میرے لیے جب میں انڈکٹ ہوئی جوڈیشری میں,
right. तो यकीन जानिए कि मैं नहीं जाना चाहती थी जुडिशरी में. Initially you were reluctant. क्योंकि मैं reluctant क्यों थी? Reason ये था कि मैंने बड़ी मुश्किल से अपना वो मकाम पाया है एज ए लॉयर, जो एज ए लॉयर मैंने वो मकाम और सक्सेस पाई है जिसके लिए मैंने 4 years तगोदो की और जिदोजहद की. राइट. लेकिन मेरे फिर एक समझ लें वो मेरे मेंटोर्स ही थे, उनका बेटा देखिए अगर आप जज नहीं बनेंगे, राइट, आपने ग्राउंड वर्क किया है, राइट, यू नो द लॉ, राइट, और तुम वो मुश्किलात जानती हो जो ख्वातीन औरतों को लिटिगेंट्स को प्रैक्टिकली उनके साथ जो इनजस्टिसेस होती हैं, राइट, इस मौशरे में ज़्यादा अच्छे तरीके से हाँ, वो जो है आप वो उदा संभाल सकती हैं, उनकी तकलीफ को उनके पेन को बड़ी अच्छी तरह अंडरस्टैंड करेंगी और बड़ी अच्छी तरह आप अच्छी जजमेंट्स देंगी, राइट, और ये देख लें कि अपॉर्चुनिटी नॉक्स वंस, राइट, और ये दरवाज़ा आपके लिए खुला है ऑटोमेटिकली. और पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता, राइट, कि दरवाजे खुद ब खुद खुल जाएं आपके लिए. जब मैं जज इंडक्ट हुई, राइट, तो फर्स्ट टाइम हम 5 ख्वातीन थी, ठीक है, जो पूरे पाकिस्तान में इंडक्ट हुई एज ए जज फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री, राइट, और इसकी पायनियर भी सब क्रेडिट में शहीद बेनज़ीर भुट्टो को देती हूँ, राइट. मैंने उनको बड़े क्लोज सर्कल से देखा कि वो चाहती थी कि औरतें इस मुआशरे में, इस ऐसे मुआशरे में जहाँ औरत का कंसेप्ट सिर्फ ये है कि वो घर में एक बांदी बन कर रहे, बच्चे पैदा करे, बच्चे पाले, और उसके बाद दूसरा आस्पेक्ट वह है कि वो ख्वातीन को फिज़िकली देखते थे, लेकिन उनके टैलेंट्स, उनकी काबिलियत, उनकी नॉलेज, दैट वाज अ न्यू कांसेप्ट फॉर पाकिस्तानी सोसाइटी. यस, उनकी एडवाइस को मैंने माना, right. और मैंने हाँ कर, और जब मैं इस एज ए जज आई तो मैंने एक चीज़ देखी कि जो लोगों की बड़ी बड़ी फॉल्स परसेप्शन थी, राइट, कि औरत एक अच्छी जज नहीं होती है, राइट. मेरे साथ मेरी 2 बहनें भी थीं, नासरा जवेद थी, तलत याकूब थी, राइट, और आप देखें कि कराची में भी बनी एक खातून, राइट, और पेशावर में भी बनी एक खातून. सो अब जब आप सर्विस में आए तो क्या वो ड्रीम जो लेकर आए, आप हैरान होंगे कि मैं एक चीज़ पे बड़ी हैरान हुई कि जिस मुल्क की निस्ब से ज़ायद आबादी ख़वातीन की आबादी है वहाँ लेजिस्लेटर ने सोचा ही नहीं है कि इनके उनका लिए कोई ड्रेस कोड होना चाहिए, राइट, राइट. तो जब हम जज बने तो मेरी एक बहन जो कराची में थी, जज थी, तो उन्होंने तो वो पतले दुबले थी, उन्होंने तो जल्दी से शेरवानी पहन ली, ठीक है, ये ज़ियाउल्लाह का ज़माना था, ठीक है, मैं ज़ियाउल्लाह के ज़माने से ही ये शेरवानी राइज हुई थी, ठीक है. और तलत याकूब भी अनडाउटेडली बड़ी स्लिम थी, नासरा जवेद भी थी, लेकिन मैंने शेरवानी पहनने से इनकार कर दिया. ओके. मैं इन 3 जजेस को लेकर, अपनी दोनों बहनों को लेकर मैं गई चीफ जस्टिस के पास. अब मैंने उन्हें कहा, सर ड्रेस कोड ख्वातीन के लिए है ही नहीं. शायद कानून बनाते वक्त उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि औरतें भी कभी औरत होंगी. कभी औरत भी जस्टिस के जज एज ए जस्टिस आएगी, ठीक है, तो आप हमारे लिए ड्रेस कोड बना दें, सफ़ेद शलवार, सफ़ेद कमीज, सफ़ेद दुपट्टा और ब्लैक कोट, ठीक है, या फिर सफ़ेद साड़ी कर दें. तो उन्होंने एग्री किया और ड्रेस कोड पहली बार ख़वातीन के लिए बना. वेरी नाइस, आपके इनिशिएटिव से, हमारे आप अपने जो है वो वॉइस आउट किया. पहला ही केस जो मेरे पास आया था वो एक खातून का आया था, ठीक है, और वो आया था कि एक बहुत बड़ी अथॉरिटी थी, उनका खावन डिवोर्स हैड टेकन प्लेस और बच्चे की कस्टडी का सवाल था. तो बेचारी रावलपिंडी में उसने केस दायर किया, वहाँ उन्होंने कहा ज्यूरिसडिक्शन नहीं है,
ठीक है फिर वो केस कहाँ कहाँ से होता हुआ मेरे पास आया। ठीक है, दूसरी तरफ से जो स्टांस था वो ये था कि ये तो टीवी आर्टिस्ट हैं, ठीक है, एंकर भी हैं, ठीक है, इनके पास तो टाइम नहीं होगा बच्चे को देखने के लिए, अच्छी माँ साबित नहीं हो हाँ, सकती। और दूसरी तरफ जो रिस्पोंडेंट है उसका वो अच्छी फैमिली से है, उनके सिटिंग जज भी रिलेटिव हैं, तो मैंने इस बात को नज़रअंदाज किया। मैंने उस जजमेंट में लिखा कि माँ मैटरनल जो इंटरेक्शन है बिटवीन मदर एंड चाइल्ड वो उसकी कानून कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, है। अल्लाह का लॉ है, नेचुरल लॉ है, राइट, कि बच्चा रिस्पोंड करता है माँ की रिएक्शन पर, राइट, और मैं नहीं समझती कि 2 साल के बच्चे को माँ की कस्टडी से डिप्राइव इसलिए किया जाए कि वो वर्किंग वुमन है, हो सकता है कि वर्किंग वुमन बेटर देन दोज वेमेन जो घर में बैठती हैं और इधर उधर गॉसिप करती हैं, बिल्कुल सही है, कोई ये क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है, लिहाजा मैं इस बच्चे को माँ को देती हूँ, वेरी नाइस, और मैंने कस्टडी माँ को दे दी और वो फ्लैश हुआ वो न्यूज़ पेपर, वेरी नाइस, और इसके बाद पैदर पे मेरी जजमेंट्स आती रही, उन लोगों की नज़रें पहली बार खुली कि इन जजमेंट्स में जो एक खातून जज दे रही है उसमें परफेक्शन ऑफ लॉ है, वेरी नाइस, कानून से बियॉन्ड लॉ नहीं है, और वो लॉ ले डाउन कर रही है, प्रेसिडेंट्स ले डाउन कर रही है, और फिर तो अल्लाह का करम हुआ कि मुझे एक एजाज़ हासिल हुआ कि लोगों को मुझ पर ट्रस्ट था, मेरी अदालत पर ट्रस्ट था, कि एक ऑनेस्ट जज की अदालत में जाना और उसका हल उनके डिस्प्यूट रिजॉल्व करना जो है वो मुमकिन है, जो रेप्यूटेशन आपने अपने काम से जनरेट की वो आपके लिए बहुत बड़ी अब जो है मैं आपको बताऊं, खालिद रांझा साहब उन दिनों में प्रेसिडेंट थे, वो एक दावत में मुझे मिले, तब मैं सिटिंग जज थी, मैं खाना खा रही थी तो वो हंसते हुए कहने लगा देखो फखरुन्निसा मेरे पास एक खातून आई तो वो कहने लगी कि मैं तो चाहती हूँ कि मेरी लीगल एड की जाए, तो मैंने उसको बार के फंड से 5-10 हज़ार रुपया दिया, उसने कहा ये पैसे वापस लो, मेरा केस फखरुन्निसा के कोर्ट में लगवा, वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो मैंने ये सोचा उस वक़्त कि ठीक है मुझे दिन रात काम करना पड़ रहा है और मैं एक मेल जज से भी डबल काम करती हूँ, और जो कंट्रीब्यूशन सोसाइटी में वापस आपके काम से जा रही थी, हाँ, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा रिवॉर्डिंग थी, और मैंने वो स्टैंडर्ड को मेंटेन करना है और उनका फॉल्स कंसेप्ट को मैंने ख़त्म करना है कि औरत जो है वो कॉम्पिटेंट इंजीनियर नहीं हो सकती, जज नहीं हो सकती, लॉयर नहीं हो सकती, ये कॉन्सेप्ट मैंने उनका गलत कर देना है, और आप ये देखें कि अल्लाह का ये की ताकत मेरे साथ। मैडम आप क्या देखती हैं कि किस तरह से हम काम आज के जो यंग लॉयर्स और जुडिशल सर्विस में जो न्यू एंट्रेंट्स हैं उनके लिए आप क्या उनको गाइड करना चाहेंगी कि अपनी सर्विस के साथ, और फिर जो हम ये फॉल्स अंडरस्टैंडिंग ऑफ सक्सेस के साथ भी अटैच हुए हैं कि हमारे पास टाइटल्स होने चाहिए, पोजीशंस होनी चाहिए, उस पे अपनी लाइफ से लेसन्स किस तरह से आप एक्सट्रैक्ट करते हैं? मैंने जैसे आपको बताया कि मेरी इब्तिदा बड़ी मुश्किलात का दौर था वो, तो मैं ये समझती हूँ कि आज की यूथ जी और हमारे ज़माने की यूथ में बड़ा फ़र्क था जी, हमें उस्तादों ने एक बात सिखाई थी, ठीक है, कि कानून को समझो और जो प्लीडिंग्स हैं उनको समझो और ये समझो कि तुमने अदालत में क्या करना है। आजकल मैंने एक चीज़ देखी है कि इतना शॉर्टकट है, आज मैं एक बड़े हाई प्रोफाइल केस में एक पिटीशन लिखवा रही थी तो हंसा
ठीक है. प्राइम मिनिस्टर ने कहा मैडम हम तो ऐसा नहीं करते हैं, हमारे पास तो पूरे परफॉर्मेंस होते हैं, उसमें दो चार बातें नए नए वकील आते हैं वो लिखवा देते हैं, ठीक है हम लिख लेते हैं वो जाहिर कर देते हैं. राइट, इतनी डिटेल्स हम नहीं देखते. मैं हैरान परेशान रह गई कि कानून एक ऐसा फील्ड है जिसमें आप अगर आप एक बिल्डिंग में जैसे एक ईंट आप तिरछी रख देते हैं तो बिल्डिंग कोलैप्स कर जाती है. राइट, तो अगर कानून में भी आप प्लीडिंग्स में या एविडेंस में या पुटी या आप कहीं भी कोई आप ओमिशन कर देते हैं, कोई बात जो कोई गैप है, रह जाता वो लिखते नहीं है और जो नहीं लिखनी वो लिखते हैं, तो आप ये देखें कि पूरे का पूरा केस कोलैप्स कर जाता है. बिल्कुल सही है. तो मैंने आज देखा है कि आज की जो हमारे सॉरी टू से आप भी जो नौजवान हैं कि जेनरेशन हमारी जो है ना लॉयरिंग स्किल के ऊपर वो ये नहीं समझते कि हमने मेहनत करनी है, वो इधर उधर भागेंगे, जजों से लड़ेंगे और ये नहीं देखेंगे कि हम लाइब्रेरी में वक्त अपना स्पेंड करें. मुझे याद है कि मेरे 20 साल के एज ए लीगल प्रैक्टिशनर में मैंने कभी किसी जज से अदब और आदाब से बियॉन्ड एक लफ्ज नहीं बोला. वेरी नाइस, वेरी नाइस. और यही वजह थी कि मैं बड़ी अगर मेरा केस खारिज भी हो जाता था तो मैं हंसते हुए चली जाती थी और मैं उसकी अपील दायर करते वक्त मैं समझती थी कि शायद मेरे से कुछ ओमिशंस हो गई हैं, शायद मेरे से कोई पॉइंट्स रह गए हैं जो मैंने वापस रिवाइज करके नेक्स्ट नहीं देखे हैं, तो मैं इसको और परफेक्शन में ले आती हूँ और मैं अपील जीत जाऊंगी. बिल्कुल सही है. तो कंसेप्ट ये था. राइट, आज का जो शॉर्टकट का कंसेप्ट है दिस इज वेरी डैमेजिंग. और डैमेजिंग सबसे बड़ी बात है कि जो जगह जगह आपके लॉ कॉलेजेस खुल गए हैं उनमें स्टैंडर्ड नहीं है, क्वालिफाइड टीचर नहीं है. हमने जिनसे पढ़ा वो इंग्लैंड, मोस्टली इंग्लैंड रिटर्न लॉयर्स थे. सो मैडम आप किस तरह से एक गुड कैरेक्टर को कैसे डिफाइन करते हैं जब हम पैसा भी लेना चाहते हैं, पोजीशंस भी लेना चाहते हैं, डिफरेंट जगह से हम इख्तियार अपने पास रखना चाहते हैं, तो आप कैरेक्टर को कैसे डिफाइन करती हैं कि अच्छा इंसान या अच्छा कैरेक्टर? डिफाइन करती हूँ कि टाइम बहुत बड़ा फैक्टर है. ठीक है. जो एक इंसान के कैरेक्टर को बिल्डअप करता है. ठीक है. ग्रेजुअली बिल्डअप करता है. राइट राइट. और अगर आप ये समझें कि मेरा ऑनेस्ट यानी ऑनेस्ट रहना है, ऑनेस्ट टू द वर्क, ऑनेस्ट टू द क्लाइंट, ऑनेस्ट टू माय अदर पीपल और पेरेंट्स. राइट. तो मैं एक चीज़ पर मैं बिलीव करती हूँ और मैं ब्लाइंडली बिलीव करती हूँ, कोई मुश्किल मरहला आए तो एक रबुल इज्जत की ज़ात है जो आपकी मदद को आ जाती है. एब्सोल्युटली. और मेरा ये तजर्बा है कि जब ऐसे ऐसे वाकयात मेरी लाइफ में आए तो उस ज़ाते बारी ने मेरी बड़ी मदद की. राइट. जैसे मैं आपको अब एक इंस्टेंस बताती हूँ. जी जी. कि 2002 में मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पंजाब बनना था. राइट. मुशर्रफ का ज़माना था. ठीक है. और मुझसे जो जूनियर जज था. राइट. उसकी अप्रोच थी. ठीक है. पॉलिटिकल सोर्सेस थे उसके. ठीक है. वो मुझे सुपरसीड करके वो उसको चीफ जस्टिस बना दिया गया. ठीक है. इंडिया तक जब मैं इंडिया में गई तो पहला क्वेश्चन मुझसे यही पुट किया गया कि व्हाई वर यू नॉट मेड चीफ जस्टिस जबकि आप मेरिट्स पर आ रहे थे. देखिए हमारी तो सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस भी एक औरत है, हमारी पंजाब की चीफ जस्टिस भी औरत रही है. इंडिया में मुझसे ये क्वेश्चन किया गया. ठीक है. उस वक्त तो मैं इस क्वेश्चन को गोलमोल कर गई. मैंने उसका जवाब ये दिया क्योंकि मैं पाकिस्तान की एम्बेसडर थी वहाँ. ठीक है. मैं नहीं चाहती थी कि मेरे मुल्क पर कोई बात आए हमसाया मुल्क में. तो मैंने उनसे कहा कि ये अदारों की बात है लेकिन मैं आपको सच कहती हूँ, सच कहती हूँ और आज मैं सच इस प्लेटफॉर्म पर कह रही हूँ कि वो जो इनजस्टिस मुझे
एक मुनसिफ से हुई राइट जो ऑनेस्टली वर्क कर रही थी, जिसकी जजमेंट्स जो हैं वो फॉलो हो रही थी इंडिया में और बांग्लादेश में. दैट वाज डीमोरलाइजिंग फॉर यू. लेकिन मेरे से जो इनजस्टिस हुए वो मेरे ब्रेन में आज तक मौजूद है. क्योंकि अगरचे के परवरदिगार ने मेरे रिटायरमेंट के बाद वकला को एक एहसास था कि इस औरत से बहुत बड़ी बेइंसाफी हुई है. राइट. उन्होंने बेइंसाफी का अजाला मुझे प्रेसिडेंट बनाकर किया. वेरी नाइस. और तारीख में मैं इलेक्टेड प्रेसिडेंट हूँ. वेरी नाइस. बनी राबिया कारी साहबा के बाद. ठीक है. मगर इनजस्टिस का वो जो कंसेप्ट था वो कायम रहा. ठीक है. और शुक्र है कि जो मैंने स्ट्रगल की थी दैट पेड ऑफ. लाइफ में जो मुझसे बेइंसाफी हुई आज उस बेइंसाफी का नतीजा है कि एक खातून माशाल्लाह वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट की पहली चीफ जस्टिस. एंड यू आर वेरी हैप्पी एंड यू टेक प्राइड इन दैट दैट व्हाट आई कुडंट अचीव अगर मैं नहीं शी कुड अचीव दैट. तो जो जेंडर बायस मुझसे हुआ वो मैंने तोड़ दिया. That's very nice. वो मैंने तोड़ दिया. बिल्कुल सही है. अब मैं आपको एक चीज बताती हूँ कि ना सिर्फ ये मेरे साथ हुआ बल्कि जो मुझे सुपरसीड करके आया था उसने मुझे बहुत परेशान किया. राइट. इतनी अजियतें दी. कभी वो मेरी कॉज लिस्ट को कैंसिल कर देता था. कभी वो कुछ कर देता बट यू रिमेंड परसिस्टेंट ऑन योर पाथ. I remained consistent and I was resolute in my determination कि मैं फेस करूंगी. आप अपनी कौन सी आदत पे जब आप वापस रिफ्लेक्ट करती हैं तो कौन सी आदत पे सबसे ज्यादा आपको प्राइड है कि मैं मेहनती ज्यादा थी या डिटरमिंड हूं. वेरी नाइस. और दूसरी मेरी ये आदत है कि मैं अपना भरपूर मेहनत करती हूँ और उसका सिला सिर्फ रब ताला से मांगती हूँ और किसी से नहीं मांगती. ठीक है, ठीक है. अब आप देखें 2002 में ही एक बहुत बड़ी बेइंसाफी मुझसे हुई. ठीक है. वो ये हुई कि इन्होंने मुझे माहौलियात का चेयरमैन बना दिया. ठीक है. और विदाउट माई कॉन्स्टिट्यूशनल कंसेंट. ठीक है. और जब इन्होंने मुझे माहौलियात का चेयरमैन बनाया तो मेरी कॉज लिस्ट कैंसिल कर. मैंने एकदम से फ़ोन किया अपने इसको सेक्रेटरी को. ठीक है. मैंने कहा कि मेरी कॉज लिस्ट तो आपने मनसूख कर दी, इन्होंने मनसूख कर दी है. क्या मेरा रिटायरिंग रूम खुला है या बंद है? ठीक है. उसने कहा जी रिटायरिंग रूम खुला है. ठीक है. मैंने फ़ौरन एक ऑनलाइन पिटिशन ड्राफ्ट की. ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन हैं, मेरे से कोई कंसर्न नहीं लेगी. ठीक है. और अथॉरिटी कैन नॉट मेक मी एन एनवायरमेंट जज. राइट. क्योंकि मेरी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है. ठीक है. और उसी दिन मैं नमाज पढ़ रही थी, मैंने जब सलाम फेरा तो एक लॉयर मेरे पास आया रिटायरिंग रूम में. उसका मैडम कंग्रेजुलेशन, वो रेजोल्यूशन सस्पेंड हो गया. ओह नाइस. तब मैंने सजदे में गिर पड़ी और मैंने कहा मैंने तुझे देख लिया अल्लाह ताला, तेरी जात को मैंने देख लिया. दैट्स वेरी हार्ट टचिंग. तो ये सारी बातें हैं कि मैं ये समझती हूँ कि जितनी मुश्किल आ जाए अगर आप फर्म determined hai or determined hai and resolute hai so you would always be successful. yes maine samajhti ke fitrat jo hai wo aapka nature aap ke against jayegi ya it is always supportive of your efforts. all right. okay. any last message that you want to give to young lawyers? main ye message buklas ko dungi ke जब आप इस प्रोफेशन में एंटर होते हैं ये बड़ा डिफिकल्ट प्रोफेशन है लेकिन बड़ा डिग्निफाइड प्रोफेशन है. राइट. आप देखें कायदे आजम से एक जज ने कहा कि वो केस कर रहे थे तो जज ने कहा मेरी ओपिनियन में उन्होंने कहा माय लॉर्ड तुम्हारी ओपिनियन मेरे इस बटन से कम है. अपनी बटन उठाया कोर्ट का पकड़ा कहता है मैं बटन से ज़्यादा आपकी पर्सनल ओपिनियन को वैल्यू नहीं करता.
ठीक है. तो मैं नौजवान बुकला को एक पैगाम देना चाहती हूँ, प्लीज एक बात, आप अगर इस प्रोफेशन में एंटर हुए हैं तो शॉर्टकट मत ढूंढें. वेरी नाइस. वो शॉर्टकट जो आपने छोटी छोटी बुकलेट पढ़कर अपना इम्तिहान पास किया, आप मेहनत करें, डीप इनटू फैक्ट्स जाएं. अपने क्लाइंट आप पर ट्रस्ट करता है. वो गरीब बकरियां, भैंसें, क्या कुछ जेवरात बेच कर हर चीज अपनी स्टेक पर लगा के सिर्फ आपसे स्टेक पर लगाता है वो. तो आप उसके कॉन्फिडेंस को बहाल करें और याद रखें एक चीज कि कानून एक दिन में आप कानून नहीं मुकम्मल नहीं जान सकते. इट्स अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम, लॉन्ग लॉन्ग प्रोसेस ऑफ लर्निंग कि आप एक अच्छे लॉयर बनेंगे और कुदरत आपको हेल्प करेगी अगर आप मेहनत करें. मेहनत करें और मोस्टली टाइम जो है वो लाइब्रेरी में स्पेंड करें. मोस्टली टाइम आप अदालतों में बैठें और देखें कि जो आपसे एक्सपीरियंस्ड और पुराने वकला हैं वो कानून की प्रोपोजिशन को किस तरह हल कर हैंडल करते हैं. ये मेरा मैसेज. थैंक यू सो वेरी मच मैडम फॉर ऑल द कैंडिड शेयरिंग दैट यू हैव शेयर्ड योर एक्सपीरियंसेस. इसी के साथ वी आर रीच्ड टुवर्ड्स द एंड ऑफ द शो. आई वुड जस्ट समराइज द सेम मैसेज दैट अगर हम सब जो है वो कामयाब होना चाहते हैं तो मेहनत इज़ द ओनली शॉर्टकट दैट यू कैन अचीव द अल्टीमेट सक्सेस. और इसके साथ साथ जो दूसरा मैसेज मैडम ने दिया वो ये है कि यू नीड टू बी अ लाइफ लॉन्ग लर्नर. नथिंग इज़ एब्सल्यूट. यू नीड टू बी स्ट्राइविंग फॉर बेटर एंड डीपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ लॉ. अपने लॉयरिंग स्किल्स को इम्प्रूव कीजिए. इसी के साथ वी आर गोइंग टू कंक्लूड द शो. अंटिल नेक्स्ट एपिसोड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग योर लॉर्डशिप. अल्लाह हाफ़िज़.